हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। तो आपका स्वागत है मेरे चैनल पर माय प्रेगनेंसी एक्सपीरियंस। तो अपना ध्यान आप लोग रख रहे हैं ना। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो भी कमेंट के ऊपर ही है। तो मुझे एक कमेंट आया था कि उनका 2 बार अल्ट्रासाउंड में बेबी की हार्ट बीट नहीं आई है, तो 2 बार उनको अबॉर्शन करवाना पड़ा, जिसको सुन के मुझे बहुत दुख हुआ, क्योंकि मैं बहुत अच्छे से समझ सकती हूँ इस सिचुएशन को। जब डॉक्टर ऐसे बोलती है या एक माँ के साथ ऐसे होता है तो कितना दुख होता है, मतलब सारे सपने टूट जाते हैं। क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा हो चुका है। जिस प्रेगनेंसी का एक्सपीरियंस मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ वो मेरी सेकंड प्रेगनेंसी है। जो मेरी फर्स्ट प्रेगनेंसी थी वो बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक थी, उसके बारे में मैं फिर कभी आप सबको बताऊँगी। तो चलिए फिर मैं अभी की प्रेगनेंसी के बारे में बात करती हूँ। तो मैं जितना जानती हूँ, मुझे मेरी डॉक्टर ने सलाह दी थी कि जब भी मैं प्रेगनेंसी प्लान करूँ उसके 3 महीने पहले से मैं फॉलिक एसिड की नाम की एक दवाई आती है वो लेना स्टार्ट कर दूँ। तो फॉलिक एसिड अगर हम डेली खाते हैं, प्रेगनेंसी प्लान करने के 3 महीना पहले से खाना स्टार्ट कर देते हैं, तो हमारे बेबी में डिफेक्ट होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो वैसे ही मैंने किया। मैंने अपना सेकंड प्रेगनेंसी प्लान करने से पहले फॉलिक एसिड खाना स्टार्ट कर दिया था, अपनी डॉक्टर की सलाह लेकर। तो आप लोग भी ऐसा ही करें। जब भी आप अपनी प्रेगनेंसी प्लान करें तो अपनी पहले गाइनो से पूछें एक बार कि फॉलिक एसिड क्या मैं स्टार्ट कर सकती हूँ। तो अगर वो बोलती हैं कि हाँ आप लोग कर सकते हो तो आप ज़रूर खाइएगा, क्योंकि फॉलिक एसिड से मुझे तो बेनिफिट दिखा भाई। चाहे वो आप लोग मेरी किस्मत समझ लीजिए कि मेरा हेल्दी बेबी हुआ था, चाहे वो दवाइयों का एक कमाल समझ लीजिए, क्योंकि जब कहा जाता है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ रीज़न तो ज़रूर होता होगा ना। तो इसीलिए मैंने अपनी प्रेगनेंसी के 3 महीने पहले से स्टार्ट कर दी थी फॉलिक एसिड खाना, ताकि मैं कोई भी डिफ़ेक्ट ना आने दूँ अपने बेबी को। तो इसीलिए आप भी अपने गायनों से ज़रूर कंसल्ट करें कि आपको कैसे, मतलब कौन सी कितनी डोज़ खानी चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्योंकि बिना गायनों की सलाह के हमें कुछ भी चीज़ नहीं लेनी चाहिए। और अगली प्रेगनेंसी आपकी हेल्दी हो। मैं ज़रूर भगवान जी से प्रेयर करूँगी कि आपको अच्छा सा, सुंदर सा, प्यारा सा बेबी हो, चाहे वो बेबी गर्ल हो या बेबी बॉय हो। तो ठीक है फिर गाइज़, कोई भी क्वेश्चन हो प्रेगनेंसी रिलेटेड ज़रूर मेरे साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं अपनी ही प्रेगनेंसी का एक्सपीरियंस आप सभी के साथ शेयर करती हूँ, ताकि थोड़ा मतलब होता है ना, एक वो हो जाए, मतलब होता है एक बॉन्ड बन जाता है एक दूसरे की बारे में जानकर। तो मैं चलती हूँ, मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।